अस्सलाम वालेकुम माय लवली व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग सब? आई होप यू आर ऑल वेल। आई एम बैक अगेन, सलमान द फूडी। आई विल ओनली गिव यू द बेस्ट रेसिपीज। टुडे वी हैव अनदर वेरी स्पेशल रेसिपी, एंड बिफोर आई शो यू व्हाट वी गोना बी डूइंग एंड आई टेल यू अबाउट इट, आई वांटेड टू एड्रेस अ लिटिल सब्जेक्ट। यू नो, सबकी मदर्स जो हैं, दे ऑल कुक। हम लोग सब बचपन से चूंकि अपनी माँ के हाथ का खाना खाते हैं, तो एवरीबडी लव्स इट एंड एवरीबडी सेज माय मदर इज द बेस्ट कुक इन द वर्ल्ड। वेल, यू नो व्हाट, यू नीड टू प्रिजर्व दोज रेसिपीज। आप लोग सब अपनी रेसिपीज अपनी माँ से जरूर सीखें और उसको प्रिजर्व करें, ताकि यू कैन पास इट ऑन टू द नेक्स्ट जनरेशन। दैट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, राइट? द किड्स डोंट केयर, वो सारे अपने सोशल मीडिया और फोनों पे और मोबाइल फोन्स के ऊपर और लैपटॉप्स के ऊपर और अपने टैबलेट्स के ऊपर लगे हुए। दे आर ऑल more interested in eating out or ordering the fast food, and it happens in every home. But you know, this is one of the reasons that motivated me to start bringing the recipes, especially for my mother, because ammi ki wo recipes jo humne bachpan se khayi hain and we love them, I wanted to store that in the memory forever, so the new generations that come, they will have some great recipes to try and to cook. To ye meri ek badi motivation thi. So I want to tell you all of you, प्लीज आप लोग जरूर जो है ना कोशिश करें कि किचन में जाएं, वॉच करें अपनी अम्मी को कि वो कैसे पकाती हैं खाना। यू नो, आई हैव डन दैट फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। यू नीड टू पास दैट नॉलेज ऑन टू द यंगस्टर्स। आई एम गोइंग टू आल्सो टेक अ फ्यू नेम्स। तो यू नो, आई हैव बीन पुटिंग अ लॉट ऑफ रेसिपीज ऑन माय यूट्यूब चैनल। तो देर आर अ फ्यू पीपल हु हैव ट्राइड द रेसिपीज। Some of them have posted me the pictures and giving me the feedback. You know, I'm going to name a few of them. So there's Ansi Pereira from India. Thank you, Ansi. You've been one of my great fans. So hello to you in India. Ruxana from the US. Kamal from San Francisco. Dina from San Francisco. Mariam from Karachi. Zaleen from Karachi. Fiza from LA, from Los Angeles. Fiza, thank you. Nadeem and his wife in London. They tried the recipes and they've loved it. And Mona from Dubai. So these are a few people who've been giving me the feedback after trying the recipes. And the best thing is ke kuch logon ne mujhe bana ke uski presentation karke aur uski mujhe photos bheji hain. So that is an awesome effort. Thank you guys. So what I'm going to do is in every segment of mine, I'm going to name the top fans that I have, and also the ones who are going to try my recipes, cook them, take pictures of them, and then tag me. I will take the names on my next video. And in case I've missed somebody over here, you guys are awesome. So now what I'm going to do is I'm going to show you all the ingredients that we require. So you guys are probably still guessing, right? Ki aaj ab bana kya rahe hain? Toh main aapko bataun. Another great recipe from my mother's treasure chest of cooking. So aaj I decided ke we'll take a break from the non-veg and we're going to do a veg dish. So this is one of my favorite vegetarian dishes. And we're going to do an amazing sabzi biryani. And it is a fiesta of colors. It's beautiful. It tastes simply awesome. Mehnat hai, ingredients kaafi hain. Lekin I'll tell you what, at the end of it, you're going to love it. So I hope you're going to enjoy the recipe that I'm going to give you guys today. Let me start with the ingredients. So we've got about 6 cups of rice over here that I've soaked it in water. ये बासमती राइस है। फिर मेरे पास इधर 6 मीडियम साइज के बीटरूट्स हैं, 3 मीडियम साइज पोटेटोज हैं, 1 कॉलीफ्लावर पूरा फूल गोभी, मैंने इसको छोटे पीसेस में काट लिया है। आई हैव गॉट अबाउट 6 मीडियम टोमेटोज ओवर हियर, 7 मीडियम साइज अनियंस, मिंट लीव्स ओवर हियर। एक बंच को मैंने आधे में फाइनली चॉप किया है, आधे मैंने पूरे लीव्स रखे हैं बिकॉज सम आर गोना गो इन द राइस। 3 लाइम्स कट इन टू हाफ, 6 ग्रीन चिलीज जिनको मैंने ये देखें स्प्लिट कर लिया है, इसको बीच में से मैंने इसको स्लिट कर दिया, ये देखें। और मेरे पास एक पूरी बंच है हरा धनिया की, उसको भी मैंने फाइनली चॉप कर दिया है। हाफ अ पैकेट ऑफ पीस, ये आप फ्रोजन भी यूज कर सकते हैं, मैं भी फ्रोजन यूज कर रहा हूँ। 4 कैरेट्स हैं जिनको मैंने डाइस कर दिया है, 2 कप योगर्ट है, और यहाँ पे 5 टेबल स्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट, 5 फुल बॉइल्ड एग्स, ये प्रेजेंटेशन में आखिर में यूज होगा। यहाँ पे मसाले हैं, तो लेट मी शो यू, ऑलमोस्ट 3 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये 1 चम्मच छोटा हल्दी का है, 3 चम्मच धनिया के हैं, और 1.5 चम्मच सॉल्ट है, 10 लौंग है छोटी, ये दालचीनी है, 3 सिनेमन स्टिक्स, 11 इलायची हैं जिनको हम पीस के पाउडर बना के डालेंगे बिरयानी के अंदर। सो दीज वर ऑल द इंग्रीडियंट्स। सो एज सून एज आई प्रिपेयर द स्टोव,
I'm going to come back to you and I'm going to show you how we're going to cook this amazing sabzi biryani. Everything is prepared now, so let's start with the cooking. So I'll turn on the stove. So abhi main iske andar 1.5 cup oil dalunga. So let me just show this to you. This is a normal size cup. एक कप हमने डाल दिया ऑयल का और ये आधा कप और देख लें, ये नॉर्मल साइज कप है, ठीक है। अब हम करेंगे ये कि हम इसके अंदर वी आर गोना ओनली पुट अबाउट 4 छोटी इलायची, ये देखें, ये 3 छोटे टुकड़े सिनेमन स्टिक्स के और ये 8-9 लॉन्ग है हमारे पास, देयर यू गो। बाकी वाला जो इलायची है आई एम गोइंग टू ग्राइंड दैट, उसका मैं पाउडर बना के बाद में आपको बताऊंगा। तो अभी इसको थोड़ा तेल के अंदर इसको जरा सॉटे कर लेते हैं थोड़ा सा, और अब इसके अंदर हम डालेंगे ये जो हमने प्याज रखी हुई है इधर, दिस वाज अबाउट 7 मीडियम अनियंस, सो आई एम गोना कुक दिस नाउ। अभी जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते मैं इसको कुक करूंगा ऑयल के अंदर, एंड देन आई विल कम बैक टू यू एंड आई विल शो यू द नेक्स्ट स्टेप। अच्छा, मैं आप लोगों को बड़ा अच्छा टिप दे देता हूँ, आप लोग जब भी कुकिंग करें ना तो यूज योर रेगुलर कुकिंग ऑयल, बट यू नो व्हाट यू कैन डू, जैसे मैं करता हूँ अभी मैं इसके अंदर थोड़ा सा प्योर घी 2 टेबलस्पून इसमें प्योर घी मैंने ऐड कर दिया। इससे क्या होगा कि एक तो खुशबू बहुत अच्छी आएगी और फ्लेवर भी इसका बहुत अच्छा आएगा। सो दिस इज अ ग्रेट टिप गाइज आई एम गिविंग यू, आप लोग जरूर अपनी कुकिंग के अंदर कोई भी चीज बना रहे हो थोड़ा सा प्योर घी उसमें जरूर ऐड कर दिया करें, एंड इट इज मच बेटर देन एनी रिफाइंड ऑयल, यू गाइस नो दैट। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसकी कि दिल खुश हो गया, लवली, यू मस्ट एंजॉय योर कुकिंग, मजा आना चाहिए कुकिंग करने के टाइम पे, इट्स फन बिकॉज यू आर मेकिंग समथिंग यू गोना सिट एंड ईट एंड एंजॉय विद योर फ्रेंड्स एंड योर फैमिली। जब ये ब्राउन हो जाएगी प्याज तो मैं फिर आपको आके एंड आई शो यू द नेक्स्ट स्टेप। तो ये देखें मैंने प्याज को जो है वो बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लिया है, एट दिस स्टेज वी गोइंग टू रिमूव इट फ्रॉम द फायर, इसको हम साइड पे कर देते हैं प्याज को। और यहाँ पे मेरे पास ये दूसरी देगची है, इसके अंदर मैंने आधा कप ऑयल डाला है और अब इसके अंदर आई एम गोइंग टू स्टार्ट स्टेयर फ्राइंग द वेजिटेबल्स, तो आई एम गोना शो यू स्टेप बाय स्टेप। सो द फर्स्ट थिंग वी गोना डू इज वी गोना डू द पोटैटोस। तो ये देखें ये हमने आलू डाल दिए इसके अंदर, ये देखें मैंने पोटैटोस को कोई अबाउट 6-7 मिनट्स मैंने इनको फ्राई किया है तेल में, और अभी मैं इसको निकाल लूंगा बिकॉज देर डन, सो आई एम जस्ट गोइंग टू टेक देम आउट। द बीटरूट वी गोना डू राइट इन द एंड, आई एम गोना स्टेयर फ्राई द अदर वेजिटेबल्स, आई एम गोना ऐड द कैरेट्स, ये हमने कैरेट्स डाल दिए इसके अंदर, आई एम गोइंग टू स्टेयर फ्राई दिस फॉर अ फ्यू मिनट्स एंड देन आई शो यू द नेक्स्ट स्टेप। तो मैंने ये अभी कैरेट्स को अच्छी तरीके से इनको मैंने सॉटे कर लिया ऑयल के अंदर, ये देखें दे बिकम वेरी सॉफ्ट नाउ, सो नाउ व्हाट आई एम गोना डू इज आई एम गोना टेक दिस आउट, इस तरीके से सारे मैं कैरेट्स निकाल लेता हूँ एंड देन आई कम बैक एंड आई एम गोना शो यू द नेक्स्ट स्टेप आफ्टर दैट। तो मैंने कैरेट्स को निकाल लिया है, अभी मैं इसके अंदर आई एम गोइंग टू ऐड द कॉलीफ्लावर, ये देखें तो अभी इसको कॉलीफ्लावर को आई जस्ट सॉटे देम फॉर अ फ्यू मिनट्स एंड देन आई कम बैक एंड आई शो यू द नेक्स्ट स्टेप। आज इन न्यूज मैं आपको दिखाऊं, ये देखें, सो द कॉलीफ्लावर इज डन नाउ, इसमें हल्का सा यू कैन सी द ब्राउन टिंट ऑन इट एंड देव गॉन वेरी नाइस एंड सॉफ्ट, सो वी गोना टेक दिस आउट नाउ, ये देखें आई हैव गॉट द बीटरूट ओवर हियर और ये मैंने इसमें ड्रॉप कर दिया। सो व्हाई डू वी डू द बीटरूट राइट इन द एंड, बिकॉज we don't want the color of the beetroot to come into the oil and spoil the other vegetables. Does that make sense? Yes, it does. So what we do is always we'll do the other vegetables first, aur last ke andar hum log beetroot karenge.
ताकि उसका रंग जो है वो इफेक्ट नहीं करे ऑयल को. सो आई विल नाउ सॉटे दिस एंड आई कम बैक टू यू एंड आई शो यू द नेक्स्ट स्टेप. स्मॉल टिप, बीटरूट टेक्स अ बिट ऑफ टाइम टू कुक. सो व्हाट आई एम गोना डू इज एट दिस स्टेज मैं अभी इसको सॉटे करूंगा, लेकिन व्हाट आई विल डू इज इट विल हेल्प इफ आई कवर दिस. सो पुट द लिड ऑन एंड लेट इट कुक फॉर अबाउट 4 to 5 minutes. आई डिडंट डू दैट विद द अदर वेजिटेबल्स, उनको मैंने बगैर लिड के किया था, लेकिन फॉर दिस वन आई विल पुट द लिड ऑन एंड आई विल जस्ट लेट इट कुक till it goes a little bit soft. Let's check on our beetroot now. देखें, oh lovely, क्या इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर से. And look at these vibrant colors. Wow, ये भी अल्लाह की कुदरत है, इतने खूबसूरत कलर्स में उसने हमारे खाने की चीजें बनाई. Just look at that, beautiful. So this is ready. Like I said, this has taken about 7 to 8 minutes on low heat with the lid on. So don't forget that you have to make it soft. So I'm now going to take this out. I'm going to add this to the vegetables that we had sauteed before. ये देखें कितना अच्छा कलर आया है इसका. Lovely. This is why I love cooking. It's just watching all this happening in front of your eyes and a dish taking shape. How beautiful is that? So now I'm going to show you the next step. Give me a few minutes. So all the vegetables have been stir fried. So ye dekhiye ye jo humne pyaaz ko jo golden brown kiya tha uske andar I'm going to add this ginger garlic paste. Ye dekhen ye sara humne ginger garlic paste isme dal diye. Ye dekhen ab uska achhi tarike se maine usko saute kar liya hai onions ke sath mein. And now what we're going to do is we're going to add our spices. So remember, we've got our Kashmiri chili powder here, which is also mixed with a little bit of the regular chili powder. यहाँ पे हल्दी है हमारे पास, ये धनिया है, और ये जो मैंने आपको पहले इलायची दिखाई थी, वो they were about 10-11 इलायचीज छोटी वाली, उसके अंदर से मैंने 4 इसमें डाल दी थी पहले, और अब मैंने इसका ये पाउडर बना लिया है. And of course, we've got salt. So let's add all of this. ये देखें हमारे सारे मसाले चले गए. अब मैं इसको जरा भूनूंगा मसालों को अच्छी तरीके से इसके अंदर. Look at these colors. क्या खुशबू आ रही है इस वक्त. Whenever I cook, I feel like you guys should come and eat with me. मतलब I love to cook for others. So, you know, I wish you, I could invite all of you to come and taste this when it's done. So you can honestly give me your opinion. लेकिन unfortunately, it's not possible. तो मैं इसको अभी अच्छी तरीके से मसालों को थोड़ा भून लेता हूँ इसके अंदर. Or then I'm gonna come back and I'll show you what we're gonna do next. देखें ये मैंने अभी मसालों को अच्छी तरीके से भून लिया है. And we've got an absolutely amazing fragrance coming from this. And now we will add these lovely red tomatoes. ये देखें ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है. There you go. So now I'm gonna cook these tomatoes. प्याज और हमारे जो मसाले थे उसके अंदर मैं इसको भी कुक करूंगा. सो टाइम टू पुट माय सीक्रेट इंग्रेडिएंट व्हिच इज नो लॉन्गर अ सीक्रेट, यू गाइस ऑल नो अबाउट इट. सो आई एम गोना ऐड दिस पॉमी स्ट्रेन टोमेटोस एंड इट्स गोइंग टू थिकन अप माय ग्रेवी एंड इट्स गोना गिव इट अ लवली टेक्सचर एंड अ फ्लेवर. ये मैंने छोटी पैकेट इसके अंदर डाल दी है. और लाइक आई ऑलवेज से ये देखें अगर इफ यू कॉन्ट फाइंड पॉमी use a tomato paste, a good tomato paste, but use only a little bit because this is more concentrated than that. ठीक है, तो ये मैंने आपको टिप दे दी है. अभी मैं इसको थोड़ा सा जल्दी से ये देखें तो ये अभी मैंने डाल दिया है. एंड अब मैं क्या करूंगा कि आई एम गोइंग टू नाउ एड ये देखें ये हरा मसाला जो है सारा इसके अंदर, हरा धनिया, पुदीना एंड द ग्रीन चिलीज, इसको हमने आधा काट दिया था बीच में से. ये देखें ये मैं अभी इसमें ऐड कर रहा हूं. लवली, अगेन ब्यूटिफुल फिएस्टा ऑफ कलर्स. ये देखें कितना अच्छा लग रहा है इसके अंदर. एंड व्हाट वी आर डूइंग इज बेसिकली वी आर क्रिएटिंग अ ब्यूटिफुल ग्रेवी फॉर आवर बिरयानी. तो आए मैं आपको दिखाऊं अभी. लेट्स चेक एंड सी व्हाट्स हैपनिंग. लुक एट दैट, डजंट दैट लुक ब्यूटीफुल.
absolutely perfect. We've got now the perfect base for a beautiful biryani. The colors look vibrant, and now what I'm gonna do is I'm gonna add the yogurt. Masala bana rahe hain hum abhi is waqt. Zabardast kisam ka masala. Ye dekhen, ye humne dahi add kar diya hai. Just look at how the colors are changing. Look at that. Beautiful. Kya baat hai. Yahi to maza hai cooking ka. This is what I love. Look at this. I mean, doesn't it look just so appetizing? Mera dil kare to main to abhi isme chamcha dal ke khana shuru kar dun. But this is what it's all about. Abhi main isko thodi der, I'm going to cook this. Aur jab ye taiyar ho jayegi to phir main uske baad aapko agla step dikhaunga. So now let me show you where the lovely base is for our incredible biryani. Look at these colors. Mashallah, looks lovely. Ab hum kya karenge is stage ke upar? I'm going to add all the vegetables. Theek hai? Jo humne pehle stir fry kiye the, yaad hai aapko? Hum ye sare vegetables isme dal dete hain abhi. जिसमें हमारे पास पोटेटोस, कैरेट्स, वी've got बीट्स, ये देखें, ये मैंने सारे डाल दिए इसके अंदर. Look at this. Now what we're gonna do is, इसको अच्छी तरीके से हम जरा मिक्स कर लेते हैं इसको. ये वेजिटेबल्स को मैंने अच्छी तरीके से कोट कर लिया है हमारे मसाले के साथ. Look at the colors. Beautiful. Absolutely beautiful. Very healthy. All the vegetables are very healthy. तो मैं अभी आपको दिखाऊं कि ये जो हमने तैयार किया था बिरयानी का मसाला, that I've put on the side. And what I'm going to do is, I'm going to start preparing for the rice now. तो ये देखें, ये पानी में उबाल आ गया है. तो सबसे पहले मैं इसके अंदर, I'm going to add एक, दो, and about 2.5 tablespoon of salt. इसके अंदर हम डालेंगे a little, देखें, handful of pudina, mint leaves. और मैं इसके अंदर add करूंगा juice of half a lime. और अब मैं इसके अंदर ऐड कर देता हूँ चावल. डोंट वरी, माई हैंड्स आर क्लीन. एंड यू नो वॉट, आई टेल यू समथिंग, द बेस्ट टूल्स यू एवर गोना हैव इन द किचन इज योर हैंड्स. सो रिमेंबर दैट ऑलवेज, देर इज नो बेटर टूल देन योर हैंड्स. जस्ट मेक श्योर दैट दे आर ऑलवेज क्लीन. एंड इन बिटवीन योर कुकिंग, इफ यू नीड टू यूज योर हैंड्स, जस्ट गो एंड वॉश देम इन द सिंक, दैट्स ऑल. सो हियर वी गो, आई हैव एडेड द राइस. और अब मैं इसको कवर कर दूंगा. विल डू वन लास्ट स्टेप, वो मैं आपको दिखा देता हूं अभी. ये देखें, ये हमारा बिरयानी का मसाला इज डन एंड रेडी. दिस इज द लास्ट स्टेज. आई एम गोइंग टू ऐड द ग्रीन चिलीज एंड द पीस. ठीक है, ये देखें, लवली, लुक एट दैट, अनदर ब्यूटिफुल कलर दैट्स बीन एडेड टू आवर अमेजिंग मसाला फॉर द वेजिटेबल बिरयानी. देखा आपने, अब हम इसको करेंगे ये कि वाइल द राइस इज गेटिंग कुक्ड, मैं इसको अभी फाइनल प्रिपरेशन के लिए तैयार कर रहा हूँ. और जरा सा चावल को, इट नीड्स अबाउट अनदर 3 to 4 minutes. और मैं इसको अभी कवर कर देता हूँ मसाले को. देखें, ये चावल हमारे आर डन. सो So I'm just going to drain them now. Ye rice humari ho gayi hai abhi. Welcome back. So let me show you now how we're going to do this. Dekhe, maine chawal jo hai wo drain kar liye the aap logon ke samne. Ab ye maine ek niche ek puri ek rice ki maine ek layer laga di hai. And now what I'm going to do is, we're going to take our lovely masala of our biryani aur hum usko idhar beech mein dalenge. Aur main thoda sa, जो हमारे पास पुदीना है,
इसको भी मैं थोड़ा सा स्प्रेड कर दूंगा चावल के ऊपर। देखें, सो लेट्स नाउ कंटिन्यू। ये देखें, ये हमारा मसाला जो है बिरयानी का, ये हम लोग इस पे ऊपर डाल रहे हैं चावल के। ये देखें, एंड बी जेनरस बिकॉज यू नो सारा इसका मजा ही जो है ना वो वेजिटेबल्स का है। तो ये सारा जो मसाला है ये हमने इसमें डालना है अभी। सो हियर वी गो, ये मैंने मसाला सारा डाल दिया इसके अंदर। तो ये जब मैं मसाला निकाल रहा था तो इसके अंदर जो ऊपर जो ऑयल आ गया था वो मैंने निकाल के इधर रख लिया अपने पास छोटे बोल के अंदर। और इसी के अंदर आई एम गोइंग टू ऐड नाउ सम मोर लाइम जूस। ये देखें, ये देखें मैंने इसके अंदर लाइम जूस डाल दिया है। तो अब हम डालते हैं चावल। ये देखें इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इस वक्त। And I wish you all were here to just to even smell the fragrance and then to eat this lovely dish with me. Itni achhi khushboo aa rahi hai iske andar se. This is probably the best time in a biryani is when that dum se pehle thoda sa jo hai na wo jab aap mix karte ho to uski jo khushboo hoti hai. So here we go. Ye dekhen. Humne ye sare chawal laga diye iske upar. अब ये बाकी के मेरे पास ये पुदीना थोड़ा सा रह गया था, ये मैं इसके ऊपर ड्रॉप कर देता हूं इधर। और इसके ऊपर ये जो हमने लाइम और इसका जो ऑयल था वो देखिए मैंने डाल दिया इसके ऊपर। एंड नाउ व्हाट आई विल डू इज आई एम गोना कवर दिस, और अभी मैं इसको अच्छी तरीके से सील करके और मैं इसको दम पे रखूंगा। एंड देन एज सून एज इट्स डन आई विल कम बैक एंड आई विल शो यू द अमेजिंग प्रेजेंटेशन। सो वेलकम बैक गाइस, नाउ द बिरयानी इज डन, द वेजिटेबल बिरयानी, एंड इट इज अ वेरी ऑथेंटिक एंड अ लवली रेसिपी फ्रॉम माय मदर्स ट्रेजर चेस्ट ऑफ रेसिपीज। एंड आई टोल्ड यू गाइस दैट आई एम गोना शेयर ऑल हर अमेजिंग रेसिपीज विद यू गाइस। सो लेट मी शो यू द फाइनल प्रेजेंटेशन। So this is our beautiful vegetable biryani. I wish you could smell it. Garam garam. Abhi maine nikali hai isko and dish out kiya isko. So just look at all these lovely vibrant colors. And this is what an amazing vegetable biryani should look like. Just in case you guys want to know the amount of biryani we've cooked, it's good for between 8 to 10 people. Ye dekhe mere paas aur bhi hai iske andar pot ke andar biryani. So there's a lot more inside over here. I've just dished out a little bit to show you guys. एंड देन ऑन अ क्विक नोट, ये देखें इधर मैं आपको ये जल्दी से दिखा दूं। इसमें मैंने क्यूकम्बर, अनियन और दही, हरा धनिया और चाट मसाला, ये मैंने सारा ऐड कर दिया है। दिस इज अ वेरी क्विक वे ऑफ मेकिंग अ ग्रेट रायता। ये देखें, ये हमारा जबरदस्त रायता जल्दी से बना दिया मैंने, 2 सेकेंड लगे मुझे। मैंने इसको फाइनली चॉप किया अनियन और क्यूकम्बर को, चाट मसाला एंड योगर्ट, एंड ऑफकोर्स लिटिल बिट ऑफ हरा धनिया। अगर आपके पास पुदीना है तो वो भी उसमें आप ऐड कर सकते हैं। बट देयर वी गो फोक्स, तो ये हमारा रायता हो गया जल्दी से। सो आई होप यू गाइज हैव एंजॉयड इट, आई सर्टेनली एंजॉयड मेकिंग दिस लवली वेजिटेबल बिरयानी। थैंक यू गाइज फॉर गिविंग मी ऑल द लव एंड सपोर्ट ऑन फेसबुक, ऑन माई यूट्यूब चैनल, आई रियली अप्रिशिएट इट। सो कीप वॉचिंग सलमान द फूडी, आई एम अ सेल्फ टॉट शेफ, आई एम प्राउड ऑफ इट बिकॉज आई हैव वर्क्ड with my chefs in the kitchens. I've learned a lot, and of course I've learned a lot from my mother as well. I look forward to seeing you in the next episode. Please go subscribe to my channel on YouTube, Salman the Foodie. Go on my Facebook page. So you guys take care of yourselves, be happy, and inshallah I'll see you in the next Salman the Foodie. Allah Hafiz.